जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये जो अभी तक घर जो है आज इसकी एलिवेशन टाइल्स लग रही, ठीक है। और उसका जो थोड़ा सा कॉम्बिनेशन है वो यहाँ से आई थिंक मैं उस साइड से भी दिखा देता हूँ, लेफ़्ट साइड से, ठीक है। तो ठीक है, ये अभी कंप्लीट होंगी और भी टाइल्स लगेंगी अभी, ठीक है। अब हम बेसमेंट में जाते हैं। ये जो बफ का जो एक प्रॉपर प्रोसेस था वो कंप्लीट हुआ है और अब इसकी पॉलिशिंग जो है ना वो रह गई, बफिंग सारी हो चुकी है। ये एक ही हाथ लग गया है, अभी कितने और हाथ लगेंगे? दो। खैर इको हो रहा है तो मुझे समझ नहीं आएंगे तो कह रहे हैं। सामने पड़ी सामने पड़ेगी, दो बस चली सामने पड़ी, वो 3 हो गई, एक अभी चला रहा, 4 हो गई, एक 5 हो गई। ठीक है, समझ गया। जब ये मैं फर्स्ट फ्लोर पे हूँ, फर्स्ट फ्लोर के टेरेस वाले इसमें क्या इसका दिया ही नहीं है। और हमें सीढ़ी चाहिए, सीढ़ी नहीं दे रहे।
ये वायरिंग जो है ना, आज वायरिंग भी कर देंगे और पाइपिंग भी कर देंगे आज इसकी, ठीक है। सारे पाइपिंग वगैरह करके आज ये पूरा ये भी फ्लोरिंग इसका कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो ये प्लास्टर ये रह गया, ठीक है। और इस रूम की दो वॉल्स रह गई हैं इस वाले रूम की, ये प्लास्टर होना रह गया है, ये वॉशरूम प्लास्टर होना रह गया है, और ये फ्रंट का प्लास्टर होना रह गया। अराउंड 5 to 6 डेज़ का जो है वो प्लास्टर वर्क जो है वो बस रह गया। तो इंशाल्लाह आफ्टर 1 वीक बस ये इंशाल्लाह कंप्लीट होकर प्लास्टर हो गया, और फिर इसके ऊपर जो भी ये फिलिंग वर्क है वो भी इंशाल्लाह 1 हफ़्ते के अंदर ही कंप्लीट होता जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है वो फिर हम देखते हैं, ठीक है। चलो, ओके, अस्सलाम वालेकुम।